DR7 DJ Vlog। अगर आप नया है तो सब्सक्राइब करें। Please use earphones for better experience. पिछले 8 सालों में वो इतना बड़ा भाई बन गया है कि हम उसे हाथ भी नहीं लगा सकते। क्या पता उसको। श्री गणेश क्लब प्रेजेंट टेलीसेल से Welcome to sound check. गणेश क्लब प्रेजेंट टेलीसाई से कोई गैंग नहीं, मेरी पहचान ही ऐसी है। हर गैंग का आदमी इस चेहरे को देखकर सलाम ठोकता है। अगर तुझमें दम है तो तू अब मुझे रोक के दिखा। बेटा बाप होता है और तू मेरे सामने बच्चा है। श्री गणेश क्लब प्रेजेंट टेलीसाई से कौन है रे? ठीक से दिखाई नहीं दे रहा। अगर जंगल में कोई जानवर 2 कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है, लेकिन जब शेर ही 2 कदम पीछे ले तो समझो अब तो सुगंध रीमिक्स आए हैं। गणेश क्लब प्रेजेंट टेलीसाई से